अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ आप लोगों का भाई सैयद नूरजान और ये है हमारे गांव का एक पहाड़ जो कि सुबह के वक्त किसी ने आग लगाया है। अभी तक शाम हो गया और अभी तक वो जल रहा है। तो हमारा एक दरख्वास्त है आप लोगों से कि प्लीज़ काइंडली ऐसा काम ना करो, ये गलत काम है।